क्या आप जानते हैं कि स्टीफन हॉकिंग जो एक खुद भी काफ़ी बड़े साइंटिस्ट रह चुके हैं, साथ में एक फिजिस्ट और कॉस्मोलॉजिस्ट भी रह चुके हैं, वो खुद भी किसी के फैन रह चुके हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ सबरीना गोंजालेस पास्टर्स्की की, जिन्होंने सिर्फ 14 साल की उम्र में एक इंजन वाला एरोप्लेन बना डाला। उन्होंने ना सिर्फ ये एरोप्लेन बनाया बल्कि खुद अकेले बैठ के सोलो फ्लाइट भी हासिल की, और आज उन्हें हार्वर्ड यूनिवर्सिटी अगले आइंस्टाइन के नाम से जानती है। दोस्तों, इससे पहले कि आपको ये फैक्ट पता था? अगर नहीं पता तो कमेंट में ज़रूर से लिखना, और ऐसी मज़ेदार फैक्ट्स के लिए इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।